This video is proudly sponsored by Sigma Motorsports Lahore. Check description for more information. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वेलकम टू बाइक मेट पीके जर्मन अगेन हाजिर हूँ एक न्यू वीडियो के साथ। और इस दफ़ा आई एम बैक अगेन एट सिग्मा मोटरस्पोर्ट्स लाहौर। और ये जो दो खूबसूरत किस्म के बाइक्स आप मेरे सामने खड़े हुए देख रहे हैं इस वक्त, दीज आर द बाइक्स फ्राम वेयर सिग्मा स्टार्टेड। सिग्मा के ये अर्ली प्रोडक्ट्स हैं जो कि एट दैट टाइम दे वर सोल्ड लाइक हॉट केक्स, बहुत ज़्यादा मकदार में बिके और बहुत ज़्यादा पसंद किए गए। इनके पसंद किए जाने की वजह एक तो डेफिनेटली इनकी स्टाइलिंग है। ये ऑन माई लेफ़्ट साइड खड़ा है थंडर R3 जो कि रेप्लिका है यामाहा R3 का। ऑन माई राइट साइड इट इज़ स्काईलाइन 200। अब थोड़ा सा इनके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं। असल में इसमें बेसिकली ये अभी जो हमारे साथ इस वक्त बाइक खड़ा है ये 200 सीसी में सिंगल सिलेंडर है और कार्बोरेटेड बेस है। लेकिन इसके अप मॉडल जो है उनमें आपको 250 भी मिल जाता है, 300 भी मिल जाता है और वो EFI में भी अवेलेबल है। डुअल सिलेंडर है ऑब्वियसली। और ऑन माई लेफ़्ट साइड सेम स्टोरी गोज़ फॉर दिस बाइक एज़ वेल। अगर हम इन दोनों की प्राइस की बात करें तो ये बाइक आपको अवेलेबल है स्काईलाइन 3,35,000 रुपये में, लेकिन ये सिंगल सिलेंडर है। 5,25,000 रुपये में इसका एडवांस वेरिएंट जो कि डुअल सिलेंडर में अवेलेबल है वो आपको दस्तयाब है। यहाँ एक बात मैं आपको बताता चलूँ, ये करंट प्राइसेस हैं। टैक्सेस जो 10% इंपोर्ट पे लग गए और डॉलर के रेट की वजह से इनकी 40 से 50,000 रुपये कीमत में फ़र्क पड़ सकता है और ये फ़र्क नीचे की तरफ नहीं होगा, ऊपर की तरफ होगा। इस वक्त जो बाइक मेरे लेफ़्ट साइड पे खड़ा है ये इस वक्त आपको 5,25,000 रुपये में अवेलेबल है। 350 सीसी में जो इसमें आपको वेरिएंट अवेलेबल है वो है 6,25,000 रुपये में अवेलेबल है। अगेन आई एम टेलिंग यू कि ये मौजूदा स्टॉक के लिए है कि जो ही आप न्यू लॉट आ जाएगी तो वो डिफरेंट रेट्स के साथ होगी ऑब्वियसली। असल में ये बाइक रोक दिए गए थे दरम्यान में क्योंकि इनकी काफ़ी ज़्यादा मांग थी। फिर दरम्यान में सिलसिला इसका रुक गया, फिर वेलेंटिनो का आना हुआ, उसके बाद ग्लेडिएटर का आना हुआ। वेलेंटिनो और ग्लेडिएटर इस वक्त इनके हॉटेस्ट सेलिंग आइटम हैं। इस वक्त उन्होंने इनका नंबर काट दिया था। दोबारा इनको लाने का मकसद ये हुआ, ग्लेडिएटर आई थिंक 80 पीस ऑलरेडी इनके 80 यूनिट्स सेल हो चुके हैं ऑलरेडी। तो इनको वापस लाने का मकसद ये था कि एक तो ये लो प्राइस हैं, दूसरा इनकी डिमांड और इनकी लुक्स को लेके कोई जज ही नहीं कर सकता कि यार ये कौन सा बाइक जा रहा है। ये इनकी खूबसूरती, इनकी पायदारी और इनकी रोड प्रेजेंस की वजह से लोगों में डिमांड अभी भी उसी तरह मौजूद है। तो इसलिए न्यू स्टॉक की तरफ ये लोग आए और ये भी धड़ाधड़ बिक रहा है। और यस, कोई भी वीडियो जो है वो साउंड टेस्ट के बगैर तो मुकम्मल नहीं होती। तो चलिए इनका साउंड टेस्ट भी कर लेते हैं। सबसे पहले स्काईलाइन का चेक करते हैं कि साउंड कैसा है। ये स्टॉक इसका एग्जॉस्ट सिंगल सिलेंडर।
अब बढ़ते हैं R3 की जानिब, जो कि डुअल सिलेंडर है। इसका साउंड भी चेक कर लेते हैं। डुअल सिलेंडर अपनी ग्रंट आपको दिखाएगा अभी। जब इडलिंग पे होता है तो इतना ख़ास साउंड आपको नहीं लगता, बहुत ही कंट्रोल्ड साउंड होती है इसकी। लेकिन जो ही आप इसको रेव करते हैं, थोड़ा सा थ्रॉटल देते हैं, तो इट शोज़ इट्स क्लास।